सभी तोता गर्मी में ठंड बर्फ के पानी में नहाते हैं। तभी सारे तोता को भूख लग जाती है और सभी जाकर इस बड़े तोता को बताते हैं। फिर तोता एक आइसक्रीम का पेड़ लगाता है और उसे बहुत सारा पानी डालता है। फिर पेड़ बड़ा हो जाता है और पेड़ पर हजारों आइसक्रीम लगाते हैं। तोता आइसक्रीम को पीठ पर बांध कर लेकर आता है। फिर सभी तोता आइसक्रीम को खाते हैं और अपनी भूख मिटाते हैं। लेकिन तोता रोने लगता है क्योंकि फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।